हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रियलमी नार्जो 50 प्रो 5G के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप नीचे आके देखिए सिस्टम सेटिंग्स पे एंड यहाँ पे आपको देखिए लैंग्वेज एंड इनपुट पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए कीबोर्ड पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए फ्रीक्वेंसीज पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन की प्रेस ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन कर लीजिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस स्टेप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर सकते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।